بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Welcome to the online class, 9th class. امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے. اور ہم آج غزل کے جو کل ہم نے اپنے لاسٹ لیکچر میں غزل سٹارٹ کی تھی, مرزا اسد اللہ غالب کے شاعر تھے, دل نادان تجھے ہوا کیا ہے, جس کا پہلا شعر ہم نے کل کر لیا تھا. آج ہم نے شعر نمبر 2-3 کرنے ہیں, اور اگر ٹائم ہو تو انشاءاللہ چوتھا شعر بھی کریں گے. سب سے پہلے پچھلے شعر کو ایک دفعہ دہرا لیتے ہیں کہ لاسٹ لیکچر میں ہمارے جو ہم نے شعر کی تشریح کی تھی وہ کیا تھا, اس میں شاعر کیا کہہ رہے تھے. تو مختصر اس کا میں دوبارہ ایک دفعہ بیان کر دیتا ہوں. دل نادان تجھے ہوا کیا ہے, آخر اس درد کی دوا کیا ہے. تو اس شعر میں شاعر اپنے دل سے مخاطب ہو کر کہہ رہے ہیں کہ اے میرے نادان دل, اے میرے نا سمجھ دل, تجھے کیا ہو گیا ہے, آخر ایسی کون سی مرض تجھے لاحق ہو گئی, اور اس جو تجھے بیماری یعنی لاحق ہے اس کی نوعیت کیا ہے, اور اس یعنی اس بیماری کا جو ہے وہ علاج کیا ہے. یعنی کہ کچھ ایسی بیماری ہوتی ہیں جو انسان کے علم میں ہوتی ہیں, اور انسان جو ہے وہ اس کے یعنی کہ علاج کے لیے بھی سمجھ لیتی ہے, کہیں جسم میں درد اور ہوتا ہے یا کوئی مسئلہ ہوتا ہے تو ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے, اس بیماری کا جا کے علاج کرواتا ہے. لیکن کچھ بیماریاں ایسی ہوتی ہیں کہ جن کا علاج جو ہے وہ انسان کے بس میں نہیں ہوتا. جیسے کہ انسان کا دل کسی کے عشق میں مبتلا, دل کا کسی کے عشق میں مبتلا ہو جانا, کسی سے محبت ہو جانا, بے بس محبت, اور پھر وہ جو ہے نا وہ یعنی یہ عشق اور محبت ایک انتہا کو پہنچ جاتی ہے. انسان کے بس میں نہیں ہوتا یہ اس میں کچھ بھی کہ وہ اس کو کیا کرے, یعنی اپنے دل کو جو ہے اپنے دل سے محبت کا نکال لے, یا محبت کی جو ہے وہ اس میں کمی کر سکے, یا بس اس کا دل پھر یہ چاہتا ہے کہ میرا محبوب میرے سامنے ہو, میں اسی سے باتیں کروں, اسی سے ہم کلام ہوں, وہ میرے مجھے دیکھے, میں اسے دیکھوں. تو ایسے ہی یہ سلسلہ چلتا رہے. تو شاعر اپنے دل سے مخاطب ہو کر یہی کہہ رہے ہیں کہ میرا دل جو ہے وہ عشق میں کسی کے محبت میں جو ہے وہ مبتلا ہو چکا ہے, اور اب اس کی جو ہے وہ اس بیماری کی جو ہے وہ دوا جو ہے وہ میرے بس میں نہیں ہے. تو اس لیے اپنے دل کو مخاطب ہو کر شاعر یہ کہہ رہے ہیں کہ دل نادان تجھے ہوا کیا ہے, آخر اس درد کی دوا کیا ہے. ٹھیک ہے, اس شعر کی ہم نے تشریح کر لی تھی. اب ہم آتے ہیں شعر نمبر 3 کی طرف, جو سوری شعر نمبر 2 غزل, شعر نمبر 2 غزل کا نام ہے دل نادان تجھے ہوا کیا ہے. شعر نمبر اس کا 2 ہے, ہم ہیں مشتاق اور وہ ہیں بیزار, یا الہی یہ ماجرا کیا ہے. ہم ہیں مشتاق اور وہ بیزار, یا الہی یہ ماجرا کیا ہے. صنف ادب غزل, اور شاعر کا نام مرزا اسد اللہ خان. غالب
مفهوم تشريح فكن جوي حوالا شهر یہ ہوگا شہر کا پیٹرن ہم تشریح میں اور مفہوم میں جانے سے پہلے جو ہم دیکھتے ہیں اس کے کوئی مشکل الفاظ ہیں تو ان کو ہم پہلے ان کے اوپر معنی لکھ لیتے ہیں تاکہ ہماری یہ تشریح کرنا آسان ہو جائے الفاظ معنی پہلے لفظ کے ہیں مشتاق اور آگے کے بیزار اور نیچے ہیں ماجرا ماجرا تو پہلے لفظ ہے ہم ہیں مشتاق شاید لگائے تو مشتاق کس کو کہتے ہیں مشتاق کہتے ہیں شوق رکھنا شوق رکھنے والا دوسرا لفظ میں آیا ہے بیزار تو بیزار کہتے ہیں ناراض ناراض بھی کہتے ہیں اور اکتایا ہوا ہے جس سے بیزار آتا ہے اکتا جاتا ہے اکتایا ہوا اور تیسرا لفظ یہ آیا ہے کہ ماجرا کیا ہے ماجرا کہتے ہیں معاملے کو معاملہ اب ہم آتے ہیں اس کی مفہوم سے پہلے تشریح کی طرف الفاظ ہم نے اس میں جو دیکھ لیے ہیں کہ ایک لفظ مشتاق آتا ہے مشتاق کہتے ہیں شوق رکھنے والے اور بیزار اکتایا ہوا جس کو کہتے ہیں ناراض ہونا کسی سے اکتا جانا یعنی اس سے دوری اختیار کرنا دل میں اس سے جو ہے وہ یہی آ جانا کہ اس سے دوری رہے مطلب اور دوسرا لفظ آ رہا ہے ماجرا ماجرا کہتے ہیں کہ معاملہ یعنی کہ کیا معاملہ ہے کیا ماجرا ہے ٹھیک ہو گیا اب ہم آتے ہیں اس کے مفہوم کی طرف کہ شاید اس میں کہنا کیا چاہ رہا ہے تو سب سے پہلے ہم مفہوم دیکھتے ہیں کہ شاید کہ اگر ہم ہیں مشتاق اور وہ ہیں بیزار یا الہی یہ ماجرا کیا ہے تو یعنی اس شعر میں شاید کہہ رہے ہیں کہ یا الہی ہم اپنے محبوب سے ملنے کا اشتیاق رکھتے ہیں لیکن وہ ہم سے بیزار ہے آخر اس تضاد کا سبب کیا ہے مفہوم لکھ لیتا ہوں یا الہی ہم اپنے محبوب سے ملنے کا شوق رکھتے ہیں مگر ہمارا محبوب ہم سے اگر ہمارا محبوب ہم سے بیزار اس تضاد کی وجہ کیا ہے اب دیکھیں شاعر کہہ رہے ہیں کہ یا الہی ہم اپنے محبوب سے ملنے کا شوق رکھتے ہیں یعنی ملنے کے اشتیاق رکھتے ہیں لیکن وہ ہم سے بیزار ہے آخر اس تضاد کی وجہ کیا ہے اس کا سبب کیا ہے تو اب ہم آتے ہیں اس کی تشریح کی طرف کہ دیکھیں جس سے انسان کو محبت ہوتی ہے نا تو پھر انسان خواہش کرتا ہے اس کی تمنا ہوتی ہے کہ وہ اس کا جو محبوب ہے وہ اس کے سامنے ہو وہ اس سے باتیں کرے اس سے گفتگو کرے اس کو دیکھے محبوب اس سے ہم کلام ہو اور اس سے محبت بھری باتیں کرے یہ ایک فطرتی عمل ہے کہ جس سے محبت ہوتی ہے تو انسان کے دل میں اس کے لیے کیا ہوتا ہے یہ سب باتیں ہوتی ہیں
लेकिन अगर महबूब अल्लाह ताला की जात हो तो इंसान उसे देखना चाहता है, लेकिन अगर अपने जैसा इंसान ही हो महबूब तो फिर देखने की आरज़ू रखता है। ठीक है, यानी अल्लाह ताला की जात अगर महबूब हो तो इंसान उसे देखना चाहता है, लेकिन अगर अपने जैसे ही कोई इंसान महबूब हो तो फिर इंसान उसे देखने की आरज़ू करता है। तय ऊँचे हर बहाने मुझे दिन से रात करना, कभी इससे बात करना कभी उससे बात करना, यानी कि जैसे मोहब्बत होती है तो इंसान चाहता है कि उसके पास रहे, अगर वो नहीं है तो कम से कम उसके घर के पास रहे, उसके इलाके के पास रहे, वहीं पर ही वो अपना टाइम स्पेंड करता है, अपना टाइम गुजारता है, जिससे उसकी यानी दिली तौर पर उसको सुकून मिलता है कि मेरे महबूब का इलाका है, मैं इसमें रहता हूँ। तो जैसे कि वो लैला और मजनू के बारे में आपने सुना है कि वहाँ पर जो मजनू था वो उसके क्या कहते हैं कि गली के जो कुत्ता था उससे भी मोहब्बत करता था, क्योंकि वो कहता था कि ये मेरी महबूब जो है मजनू लैला जो है उसके उसके ये गली मोहल्ले से गुजर कर आया है। तो ये एक मोहब्बत की कैफियत होती है। लेकिन जैसे मैंने अर्ज किया है कि अगर अल्लाह ताला की ज़ात हो तो फिर इंसान जो है सच्चा इश्क तो होता ही इश्क हकीकी अल्लाह ताला की ज़ात से, तो फिर इंसान की ये तमन्ना होती है कि मैं अल्लाह ताला की ज़ात को देखूं, यानी मोहब्बत जिससे भी हो तो इंसान फिर उससे मिलना उसको देखना चाहता है, और अपने जैसे इंसान हो तो फिर देखने की ख्वाहिश करता है आरज़ू करता है। तो इसी तरह इंसान की तवक्को ये होती है कि मोहब्बत का जवाब मोहब्बत से मिले, जब भी कोई इससे मोहब्बत करते हैं ना तो फिर उसकी एक तवक्को होती है कि मैं इससे मोहब्बत करता हूँ तो मुझे मेरी मोहब्बत के जवाब में जवाब जो है मोहब्बत से मिले। लेकिन अगर मोहब्बत के जवाब जो है वो यानी नाराज़गी में या बेजारी की हालत में हो तो फिर इंसान को दिली तौर पर दुख होता है कि मैं तो मोहब्बत करता हूँ, मेरे तो जज्बात और एहसास इसके बारे में क्या हैं, तो बल्कि मैं इसकी खुशी में अपनी खुशी महसूस करता हूँ, तो इसके बावजूद जो है मेरा महबूब वो मुझे यानी मुझसे उकताया रहता है, मुझसे बेजार रहता है, उसके दिल में उस कदर मोहब्बत नहीं होती जिस तरह मेरे दिल में मोहब्बत है। तो ये फिर एक परेशान कन सूरत हाल होती है जिससे जिसको जो है शायर ने अपने इन अल्फाजों में जो है वो बयान किया है। तो यानी कि मोहब्बत का जवाब मोहब्बत से ना मिले तो दुख होता है, तकलीफ होती है। तो देखिए कि ऐसे ही कि जब मोहब्बत होती है किसी से तो जवाब मोहब्बत में ना मिले तो फिर उसकी परेशानी उसका जो है ना और ज़्यादा, मोहब्बत में कमी नहीं आती लेकिन दुख तकलीफ़ और असीयत बहुत ज़्यादा होती है। तो इसलिए शायर कहते हैं कि आईना सोच में है कौन सा मंजर देखे, तुझको देखे कि तेरे हाथ का पत्थर देखे, यानी कि आईना सोच में है कि कौन सा मंजर देखे, तुझको देखे या तेरे हाथ का पत्थर देखे, कि तुझे देखना तो मेरी मोहब्बत है लेकिन तेरे हाथ का पत्थर या तेरे ज़ुल्म सितम किस चीज़ को देखे, इस केस में भी सोचने की बात है। तो गालिब खुदावंद से सवाल करते हैं कि या इलाही मुझे तो इस बात की समझ नहीं आती, ना ही किसी दूसरे ने इस ज़िमन में कुछ बताया है, तो तू ही बता कि असल बात क्या है। इंसान तो आम फितरत पर अपने मसाइल खुद हल करने की कोशिश करता है, खुद हल ना कर पाए तो दोस्तों से मदद लेता है, जब कोई अमीर बाकी ना रहे तो गालिब ही का शेर देखिए कि कोई अमीर बर नहीं आती, कोई सूरत नजर नहीं आती, यानी जब मामला जो है वो खुद हल करें, खुद ना हो तो फिर किसी और की मदद लें, कोई और भी मदद को ना आए तो फिर ये बात होती है कि कोई उम्मीद पर नज़र नहीं आती, कोई सूरत नज़र नहीं आती। जब इंसान हर तरफ से उम्मीद करता है तो फिर अल्लाह ताला की ज़ात की तरफ जो है वो रुजू करता है कि मुझे मेरी जितनी भी यानी तकालीफ हैं, मुसीबतें हैं, परेशानियाँ हैं, उनको हल करने वाली ज़ात सिर्फ और सिर्फ किसी लिए एक अल्लाह की है, तो फिर अल्लाह की तरफ लौटता है, रुजू करता है। तो अर्शाद बंदी है कि हुस्न सलूक का बदला जो है वो हुस्न सलूक से दिया जाए, यानी अच्छे सलूक का, अच्छे रवैये का बदला जो है वो अच्छे रवैये से देना चाहिए, ये अल्लाह ताला की ज़ात का इरशाद है। गालिब अपने हुस्न सलूक और मोहब्बत की बदसलूकी को पेश करते हुए कहते हैं कि होना तो ये चाहिए कि महबूब हमारी मोहब्बत का जवाब मोहब्बत से दे, ये जिस तरह हम मोहब्बत करते हैं तो हमारा महबूब भी उस तरह मोहब्बत से जवाब दे, लेकिन अफसोस कि ऐसा कुछ नहीं है, यानी हम तो मोहब्बत करते हैं लेकिन हमारा महबूब हमें मोहब्बत का जवाब मोहब्बत से नहीं देता। ठीक हो गया, तो इस शेर की तशरीह हमें आसान अल्फाज में अल्हम्दुलिल्लाह समझ में आ गई है। अब हम आते हैं अगले शेर की तरफ, शेर नंबर 3।
कि आगे शायर कह रहे हैं कि शायर नंबर तीन, मैं भी मुंह में जुबान रखता हूं, मैं भी मुंह में जुबान रखता हूं, काश पूछो कि मुद्दा क्या है, काश पूछो काश पूछो कि मुद्दा क्या है, मुद्दा क्या है। ठीक हो गया। अब इसमें मुश्किल बात और था, वैसे तो ये एक लफ्ज है थोड़ा सा जो ज्यादा इस्तेमाल नहीं होता, तो इस लफ्ज का मतलब बताते हैं, मुद्दा कहते हैं मकसद को। ये बाकी काश हसरत के लिए लफ्ज बोला जाता है, बाकी सब कोई मुश्किल लफ्ज नहीं है। तो अब शायद कह रहे हैं कि मैं भी मुंह में जुबान रखता हूं, काश पूछो के मुद्दा क्या है। तो मफहूम ये, मैं भी मुंह में जुबान रखता हूं, काश आप पूछें मेरा मकसद क्या है। ठीक है, कि मैं भी मुंह में जुबान रखता हूं, काश आप उनसे भी पूछो कि मेरा मकसद क्या है। तो वही बात है, शायद मोहब्बत जो है वो अपनी मोहब्बत के बारे में ये बयान कर रहे हैं कि मैं महबूब ने कभी मुझसे, यानी गिला कर रहे हैं कि कभी मुझसे पूछा नहीं है कि मैं किस हालत में हूँ, मैं क्या चाहता हूँ। तो शायद कहें कि मेरा महबूब कभी मुझसे पूछे तो सही कि मैं शायद से कितनी मोहब्बत करता हूँ, मेरा मकसद क्या है, मैं क्या क्या शायद को कहना चाहता हूँ। तो अल्लाह ताला ने हमें भी इजहार की कुवत से नवाजा है, काश कभी हमसे भी तुमने पूछा होता कि हमारे दिल में क्या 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 है, हम क्या चाहते हैं। तो गालिब ने इस शेर में महबूब की बेअतनाई पर तंजिया अंदाज अपनाया और महबूब से उम्मीद रखते हैं कि काश मेरे महबूब मेरे दिल की बात पूछी तो मेरे दिल हमारे दिल में मचलने वाले अरमां को समझा होता। लेकिन हालत ये है कि महबूब मेरे कल्ब से नाशना है, लेकिन वो ये नहीं जानता कि इसके इस नावास रूप से बददिल होकर हम अपने दिल की कैफियत को जुबान पर ला सकते हैं, यानी कि हम भी कुव्वत गोयाई रखते हैं और सदाए इंतजाज कर सकते हैं। ये दस्तूर जुबान बंदी है कैसा तेरी महफिल में, ये दस्तूर जुबान बंदी है कैसा तेरी महफिल में, यहाँ तो बात करने को तरसती है जुबान। जैसे मैं भी लिखवाता हूँ, मैं कभी इसकी तशरीह जो है वो दोबारा आपके सामने कर देता हूँ कि दरअसल जैन तशरीह शहर में शायद जो है वो कह रहे हैं कि अल्लाह ताला ने मुझे भी जुबान दी है, मैं भी बोलना चाहता हूँ, मैं भी अपनी जो जज्बात हैं एहसास हैं उनका इजहार करना जानता हूँ, लेकिन मुझे इस बात की हसरत है, तमन्ना है कि काश कि मुझसे मेरे महबूब ने पूछा होता मेरे बारे में, मैं उसको अपनी जो मोहब्बत है उसका इजहार खुलकर करता और अपने महबूब को बताता सब कि मैं किस कदर उससे मोहब्बत करता हूँ, उससे दूरी किस कदर मुझे तकलीफ देती है, किस कदर अजियत देती है, लेकिन मेरा महबूब है कि वो तो बल्कि मुझसे बेजार है, मुझसे उताया हुआ है। मेरा जज्बा मेरी जो मोहब्बत है वो ये चाहती है कि मेरा महबूब मेरे सामने हो और मैं उससे हम कलाम हूँ गुफ्तगु हूँ, लेकिन मेरा महबूब है कि वो मोहब्बत तो दूर की बात है बल्कि मुझसे उकताया हुआ है, बेजार आ चुका है, वो मुझसे दूरी अख्तियार करने में तुला हुआ है। लेकिन काश कि अगर मेरा महबूब भी मुझे मेरी मोहब्बत के जवाब जो है वो मोहब्बत से देता तो फिर मोहब्बत का जवाब जब मोहब्बत से होता तो इसमें मजा आता, लुत्फ आता। अभी तो मोहब्बत एक तरफ से है, मोहब्बत दोनों जो है तरफ से होती तो फिर क्या होता, मजा आता इस मोहब्बत में। लेकिन यहाँ पर
तजाद है कि शायद मैं उससे मोहब्बत कर रहे हैं और महबूब मोहब्बत का जवाब मोहब्बत से देने की बजाय महबूब से दूर होने पर तुला हुए हैं बल्कि उससे उताया हुआ है। तो शायर कह रहे हैं कि काश कभी मुझसे पूछा होता मेरे महबूब ने तो मैं उसे अपने मोहब्बत की जो है वो कैफियत और मोहब्बत का इजहार बड़े अच्छे से देता, लेकिन काश के वो पूछता, काश के वो पूछता, मैं तो मोहब्बत करता हूँ, मैं तो इजहार करता हूँ, मैं तो मौका ढूंढता हूँ कि कब मुझे इजहार का मौका मिले, लेकिन महबूब है कि वो मुझसे नजरें चुराता है, मुझसे बेरुखी करता है, मुझसे दूर रहता है। तो मेरी जुबान जो है वो तरस गई है कि मैं इजहार करूँ, लेकिन महबूब है कि वो मेरा मुद्दा मेरा मकसद पूछता ही नहीं है। तो इसीलिए शायर ने कहा है कि ये दस्तूर जुबान बंदी है कैसा तेरी महफिल में, ये दस्तूर जुबान बंदी है कैसा तेरी महफिल में। ये दस्तूर जवाबंदी है कैसा तेरी महफिल में, यहां तो जबान भी तरसती है, यहां तो जबान भी तरसती है बात करने को। ठीक है, तो ठीक है बेटा, आपके दूसरे शेयर की जो तशरीह यहाँ तक मुकम्मल हुई है, इंशाल्लाह अगले लेक्चर में हम यहाँ से आगे शुरू करेंगे। अभी हमारा टाइम ओवर हो चुका है, इंशाल्लाह अगले लेक्चर में मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़।